और पता है कोई लड़की अगर अच्छी गाड़ी चला रही होती है ना, मैं जेन्युइनली इंप्रेस हो जाता हूँ। ये सही चीज है कि नहीं, लड़कियों को गाड़ी चलानी नहीं आती? सर मेरे को ऐसा लगता है प्रॉब्लम ये सुनती भी नहीं है, ये मानती भी नहीं है। उनको लगता है गाड़ी चलाना मतलब बस एक्सेलरेशन देना या ब्रेक लगाना, बट गाड़ी चलाना इज नॉट दैट। गाड़ी चलाना इज दूसरों से बच के चलना। इनको लगता है सामने वाले हमसे बच के चल रहे हैं। यार समझ नहीं आता, पैर नीचे रख के पूरे समय गाड़ी चला रही होती है, राइट जाना है, लेफ्ट इंडिकेटर दे दिया, और इनको लगता है तुम्हारी गलती है। मान गलती से अगर आप ठुक गए तो इनका ना ईगो नहीं बोलता, गलती से अगर आप ठुक गए, वो गिर गई, आप गिर गए, बट ये गलती नहीं मानती। थोड़ी इनको पता है, बट कुछ भी बड़बड़ करती रहेंगी, मैंने देखा है, बट गलती नहीं मानेंगे अपनी की हमारी गलती है।